I have cleared my prelims in all the 6 attempts. You are not making it, it is still fine, because at the end of the day, result is more important. I have gone through this, and this sets the template for my preparation of this UPSC. At the same time, this was a template for my interview, you know. So bahut jagah bahut sari problems hoti hain, and utna jyada jana nahi hai. Whatever we have at our helm, un resources ko use karna hai, because initially when you start answer writing, you, although you have the content, you are not able to bring it on the paper in the limited time, because recall period kharab hai. And then I will go to mathematics optional in 2015, and fir mera dono prepare ho jayega, and then I will give the attempt in 2016 and become male Tina Davi. Welcome to our topper, Mr. Aman Akash, and he has got rank 360 in the UPSC 2021. He had sociology optional, and it was his 6th attempt. The importance of this interaction is, like, why this interaction is important, because many of the aspirants, they are in their multiple attempts, and somehow they feel lack of motivation, they feel messed up in the strategy. So he's the best person to guide you how to qualify, how to be successful in your journey. Okay, so I will request him to share his journey in detail, as well as he will also guide you in certain aspects of the answer writing, sociology, essay, and all of that, right? And you can ask your questions at the end of the session. We will give you the time to unmute yourself, and you can ask the questions. Okay, so over to Aman Akash. Hi, good morning. Thank you, sir. Yes, before I start, thank you for the warm welcome, sir, and let's go to the second slide. Hi everyone, I'm Aman Akash. I have secured rank 360 in this recently concluded UPSC Civil Services Examination 2021. Basically, this was my 6th attempt. I have cleared my prelims in all the 6 attempts. So right from 2016 onwards to 2021, I have cleared the prelims consecutively. Dubious distinction of writing 6 mains, and then I got 3 interview calls, and 1 final selection. So yeah, at the outset, it does look like it was a very long journey. Because I was involved here for the six years, as far as the examination is concerned. And then whenever you count this examination year, certainly it takes into account 1 or 0.5 years for the preparation to reach to the first attempt itself. So overall, it does look like it was 7 or 7.5 years. It gives you experience, but at the same time, it gives you a lot many burden, because you know, once you are a repeater, things will become little difficult for you. But if you are in the first or second attempt, that is the golden time, because you will be bogged down under your own expectations in the successive attempts. So it is better to go and clear in the very first or second, and if you are not making it, it is still fine, because at the end of the day, result is more important. Then, you know, in India it is said, result is regarded, not the efforts you have put in. So that has to be there. It is also a concept in the ethics, consequentialism. The end justifies the means. Okay? So agar at the end of the day, if you are able to get through this examination, to, you know, the pehle I was very scared to remember my 6 years of this journey, because har cheez wo haunt karta tha ki what am I doing, staying in the same place, moving through the same corridor, same gully, and I'm stuck in my life. But right now, if I look back, all those memories are now the green for me now, or they are soothing for me. So this is how a result can have impact on your entire journey. It will be very good. So this is how it is. I will start with a questionnaire, like the question and then the answer. So I will go with it.
you know, what is more important is that everybody starts this journey from the different platform. So background becomes a reference point. For some people, it is somewhere here. For some people, it is here. For some people, it is here. But you know, the challenge will be there in every platform you start from. Because no matter where you come from, you will be facing your own set of problems, and you need to have your own set of solutions. So before I start blabbering about everything I have done, let me just give you a brief background so that you can have the reference point of my preparation. I was born and brought up in Bihar. It is Bikramganj, the place. I did my initial schooling in Hindi medium till class 6. So this is how I began my journey. Then I went into Sainik School. That was a big leap of faith. Went to Sainik School, Bhubaneswar. Bhubaneswar, Odisha. And this was a life-changing moment for me because I got into the English medium. I got into the school which was having a very wonderful facility, set the tone for me for my career growth. Thereafter, I have done my graduation from Hansraj College, Delhi University. It is Hansraj College. 2012 to 2015 batch. I have done my honors in mathematics. I was also pursuing my MSc in mathematics, but somehow I dropped. Then went on to join State Bank of India 2018 to 2020. For almost 2.5 years, I worked there. So if you look at the timeline now, my sixth attempt, I have spent like 3 attempts while working. So out of these 3, out of these 6 years, I have appeared in this examination while working for 3 attempts. And you know, the 4th attempt was also influenced by my working experience, because the thing is, when I left the bank, I was not well prepared. I had actually come down in my preparation, so I had to restart the same. So this is how the background works. In between, there is one thing I would like to mention. The Sainik School part. In class 12, I appeared for the National Defense Academy examination. I was all India rank 15 in that. I cleared the National Defense Academy for 129th course. I joined the academy and I resigned after 2 months. So this is the total timeline for me as far as my background is concerned. Now, before I start, I would like to also know about your background. So basically, I will be just asking, how many of you are like basic science graduate, like mathematics, botany? Can you just raise your hand or just give the hand up? Yeah, 3 people, 4 people, 5. Okay, and political science. Okay. How many of you are from humanities background? Humanities? Okay, got it. 4. And how many of you are engineers? The engineering background. Okay, so we have mix of everything. That is fine. Then we will be able to correlate to every point we are going to discuss here. So it will be very nice. So this is how my background works. Like, this is how it has been. I have gone through this, and this sets the template for my preparation of this UPSC. At the same time, this was a template for my interview. You know, the background is a necessary condition, but not sufficient condition. So even if you are coming from very privileged background, it is not sufficient to get you through the examination. Wo aapko clear nahi karwayega background. And at the same time, ye bhi hai ki if you are not coming from a very privileged background, so it does not mean your background will become a hurdle.
नहीं ये हर्डल भी नहीं होगा. यू कैन ओवरकम ऑल योर ट्रबल्स बाय गोइंग थ्रू अ वेरी स्मार्ट स्ट्रैटेजी एंड ऑल गेटिंग द गाइडेंस और वर्किंग वेरी हार्ड इन अ वेरी राइट डायरेक्शन. सो बैकग्राउंड इज अ नेसेसरी कंडीशन बट नॉट द सफिशियंट वन फॉर दिस एग्जामिनेशन. इट इज अ वेरिएबल. यू कैन इधर टेक इट इन टू योर एडवांटेज और इट मे backfire you no matter what it is. So it is totally dependent on you. Now coming to the third one, my UPSC journey. Yeah, it has been quite long na. So it is going to get a major chunk of it. Jab main graduation ke third year mein tha, when I was in Hansraj College, Delhi University, 2014-15, tabhi I was like ki I should go for the preparation of civil services. तो मैंने फॉर्मली इसका पढ़ाई भी स्टार्ट कर दिया था व्हेन आई वाज इन थर्ड ईयर ऑफ ग्रेजुएशन. और काफ़ी एम्बिशियस था. आई वाज लाइक टोटली एम्बिशियस कि इन 2015 आई वाज अंडर एज. आई वाज ओनली 20 इयर्स ओल्ड. सो 2015 अटेम्प्ट्स में दे नहीं सकता था. आई वाज नॉट एलिजिबल टू गिव द 2015 अटेम्प्ट. सो व्हेन आई स्टार्टेड फ्रॉम 2014 आई हैड इन माई माइंड दैट आई हैव वन ईयर एंड देन आई हैव टू ईयर्स टू प्रिपेयर द सेम एंड 2016 विल बी द गोल्डन टाइम and I will crack in the very first attempt. The least I knew that I will be taking 6 years to get here, you know. So this is how it started. यहाँ पर क्या होगा problem मैं बताता हूँ. problem भी बताता हूँ और बाकी चीज़ें भी बताता हूँ कि कैसे क्या हुआ है. सबसे पहले कि this examination has a certain level of certainty. UPSC is not all about randomness. बहुत लोग बोलते हैं ना कि इट इज़ अ वेरी रैंडम एग्जामिनेशन स्पेशली द प्रीलिम्स. बट द थिंग इज इट इज़ नॉट वेरी रैंडम. मैनी ऑफ द टॉपर्स वंस दे क्लियर दिस एग्जामिनेशन ना दे कीप ऑन क्लियरिंग दिस एग्जामिनेशन. सो देयर इज सर्टेन लेवल ऑफ सर्टेनिटी टू. तो वो चीज़ें होती है उसमें गाइडेंस की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है अगर इफ़ यू आर नॉट देयर. और अगर आप अपने से ही उस थ्रेशोल्ड को क्रॉस कर लिए हैं तो then it is all fine, then everything is rosy for you. So my friend Archit is there. He cleared this examination 3 times. And my friend Asis, he cleared this examination 2 times consecutively. So, and phir kai aise toppers hai jo bahut achhe se rank improve kiya, like from 500 to 300 to under 50. So ye dikhata na ki this examination is not very random. Basically, you need to have a proper strategy, guidance, or whatever you call. I don't like the term strategy because we are not at the war, but we should have certain plan how to go ahead with this examination. So, ek cheez hai ki you need to have the guidance for it. Ki kaise jana hai? Mujhe yahan par lag kar raha tha. Nobody in my family was in civil services, or koi senior bhi nahi the who was there to guide me. तो क्या होता था कि यू गो टू द मार्केट, आस्क एनीबॉडी एंड यू नो यू मीट अ लॉट मेनी पीपल फ्रस्ट्रेटेड सोल्स. तो वो ठीक है, वो गाइड करते हैं, बट वो एक होता ना कि वो आपको मोटिवेट नहीं, वो थोड़ा सा पेसिमिस्ट अप्रोच हो जाता है. दे वर लाइक अगर ये नहीं पढ़ोगे तो नहीं होगा. दिस इज हाउ द टोन इज. इफ यू आर नॉट रीडिंग दिस पार्ट यू वॉन्ट बी क्लियरिंग दिस एग्जामिनेशन. तो सच निगेटिव टोन्स बेसिकली क्रिएट अ इम्प्रेशन इन द माइंड दैट लक्ष्मीकांत has to be read in order to clear this examination, or spectrum has to be read to clear this examination. Now the thing is, you know, if you look at the broader degree or broader perspective, the syllabus is like polity, and there are certain topics like the precedent, center-state relationships. These are the main things demanded at the UPSC, and you have to read them. Now Lakshmikant is a means. जो चीज़ें यूपीएससी के लिए पढ़ना है वो यहाँ पर दिया हुआ है. दैट्स व्हाई यू रीड द लक्ष्मीकांत. बस लक्ष्मीकांत पढ़ने से नहीं होगा. बेसिकली आपको यहाँ हिट करना है. अगर ये अगर आपको दूसरे बुक्स में भी मिल जा रहे हैं, इफ़ यू आर कंफर्टेबल बाय रीडिंग अदर बुक्स एंड गेटिंग योर कंसेप्ट क्लियर, तो ये लक्ष्मीकांत नहीं भी पढ़ोगे तो चल जाएगा. सो व्हाट आई वांट टू से कि जो यूपीएससी डिमांड कर रहा है ना उसको करना है. देयर इज अनदर थिंग, न्यूज़पेपर रीडिंग. इस पर इतना एम्फेसिस दिया जाता है कि बाय द एंड ऑफ 5 years यू विल बिकम लाइक अ जर्नलिस्ट. आपको सब कुछ पता रहेगा, यू नो, यू विल स्टार्ट साउंडिंग लाइक देम. द थिंग इज न्यूज़पेपर क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है कि करंट अफेयर्स एक टॉप डोमेन है जिससे यूपीएससी बहुत चीजें पूछता है.
उसके बाद इंटरव्यू में भी देर इज वन क्राइटेरिया टू जज यू, दैट इज द अवेयरनेस ऑफ द करेंट अफेयर्स, दैट इज द टाइटल इन द इंटरव्यू इटसेल्फ, अवेयरनेस ऑफ द करेंट अफेयर्स. दैट्स वाई इन द इंटरव्यू दे आस्क यू क्वेश्चंस रिलेटेड टू द करेंट अफेयर्स, बिकॉज दैट हैज टू बी चेक्ड. सो वो करेंट अफेयर्स है एंड यू नीड टू बी अवेयर ऑफ इट, एंड फॉर दैट यू हैव टू गो थ्रू इधर न्यूज पेपर और द न्यूज चैनल्स और एनी अदर मैगजीन्स फॉर दैट, यू नो. तो इसको जानने के लिए आपको पढ़ना है. इसको पढ़ने से यूपीएससी नहीं होता है, ठीक है. तो ओवर एम्फेसिस जब होता है ना न्यूज़पेपर पर, तो अभी ट्रेंड ऐसा हो गया है कि पीपल आर लाइक कि द हिंदू पढ़ते हैं, द इंडियन एक्सप्रेस पढ़ते हैं, अब मिंट भी पढ़ते हैं, ये भी आगे करते हैं, क्योंकि कॉरपोरेट कोचिंग जो इंस्टीट्यूट होती है दे हैव टू सेल देयर प्रोडक्ट्स, सो दे कीप एम्फेसाइजिंग ऑन द करेंट अफेयर्स मोर एंड मोर, क्योंकि उसके कंटेंट डायनेमिक होते हैं, मोर एंड मोर न्यू थिंग्स कैन बी ब्रॉट इन द मार्केट, कैन बी सोल्ड. बट ये बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट करता है, बिकॉज द एंटायर गमूट इज दैट कि आपको एक टॉपिक जानना है और उसको चार जगहों से नहीं पढ़ना है. लाइक इफ यू आर अ क्रिकेटर, यू नो हाउ टू प्ले स्क्वायर कट, तो आपको उसे चौका छक्का दोनों लगा दोगे, बट आपको ऐसा नहीं कि आपको बहुत सारे शॉट्स जानने होंगे वो चौका छक्का लगाने के लिए. सो दिस इज हाउ इट इज, लाइक एक टॉपिक है, अगर इफ यू आर एबल टू रीड इट फ्रॉम वन सोर्स एंड गेट योर कंसेप्ट क्लियर, आपको वो टॉपिक दूसरे सोर्सेस से नहीं पढ़ना है. जस्ट डोंट गो फॉर द डुप्लीकेशन, ये बहुत ही होगा, लाइक यू विल बी ओवरबर्डन विद दिस. तो इस चीज़ों को ध्यान रखना है कि आपको जो गाइडेंस यहाँ पर होती है ना वो इंपॉर्टेंट हो जाती है. दिस वॉज माई प्रॉब्लम कि कोई था नहीं, सब बोल दिए न्यूज़पेपर पढ़ना है, तो मैंने न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू कर दिया एंड कुछ भी पढ़ने लगा. देर इज़ अनदर थिंग इन द न्यूज़पेपर टू, अगर आप पूरे साल का न्यूज़पेपर पढ़ोगे ना, यू विल बी गेटिंग दैट आपने GS2 ज़्यादा कवर किया है, पॉलिटी के न्यूज़ ज़्यादा पढ़ लिए हैं, एंड योर इकोनॉमिक्स के नोट्स अगर आप बनाए रहोगे, पता चलेगा कि इट इज़ नॉट इवन 120 और लेट्स से इट इज़ नॉट इवन 20% ऑफ द बुक और द कॉपी यू हैव मेड. बाकी 80% इट विल बी ऑल अराउंड GS2, इकोनॉमिक्स बिल्कुल ही 20% रहेगा. सो जो हमारा जो नोट्स न्यूज़पेपर से बनते हैं वो थोड़ा लॉप साइडेड होता है, इसलिए मैं कहूँगा कि इन चीज़ों को बस ध्यान देना है. आई एम नॉट सेइंग कि न्यूज़पेपर इंपॉर्टेंट नहीं है, दैट इज़ अटमोस्ट इंपॉर्टेंट बिकॉज आपको करंट अफेयर्स जानना है, बट एक चीज़ों का ध्यान देना है कि इट शुड नॉट बिकम अ बैड हैबिट, कि आप उस प्रेशर में दब ना जाओ कि आई डिड नॉट रीड द न्यूज़पेपर फॉर 2 डेज, सो आई डोंट नो एनीथिंग, और फिर उसके बाद 4 दिन का न्यूज़पेपर एक साथ लेके बैठ गया हो. सो अवॉइड दिस, फोकस मोर ऑन ए स्टैटिक, कॉम्प्लीमेंट विद द करेंट अफेयर्स, कॉम्प्लीमेंट विद द करेंट अफेयर्स एंड यू विल बी एबल टू बी ऑन द राइट पाथ एज फार एज दिस इज कंसर्न. नाउ how can I explain my UPSC journey? Should I give the marks? You know, let me write the marks so that you will be able to understand how bad or good I was faring in all my attempts. Okay, so it will give the objective criteria. Thereafter, we can discuss on this. So let's say this was the year 2016. GS1 GS2 GS3 GS4 Okay, I'm rubbing this off, okay. Off smell.
Okay, so this is visible now, everybody. You can see the entire thing on the board. Okay, so let me write the marks. So now, in 2016, I scored 156 in essay, 161 in 2017. This period, let me tell you, just run the disclaimer. I joined the bank in these years, 2018, 19, and 2020. Okay? So I was not getting a time to read, but somehow I was able to use the 2 years of preparation just to stretch over these 3 years. I did it because I wanted not to be deorbited from the UPSC circle. It happens that if you are working professional, if you drop an attempt, the risk is that you will be sucked into the system of work and you won't be able to come out of it. So I just was giving my attempts to survive in the orbit so that I can come at the last moment and give my final, or let's say make the attempt my final one. So this was my whole strategy for entire year. So this attempt I was surviving, and it showed, reflected in my marks, be it SA or be it my GS. So I will be writing a drastic decrease. It was like 156, 161, 118, 121, 126, 129. All right. GS, 97. This was 102. This was 91, 93, 107. Let me write, then we will discuss. GS1, 97, 108, 130, and 88. This was 89, GS 202, 94, 95, and 88, GS 279, 65, 120. 2016-17. You know, so as far as the GS is concerned, I did fairly well in 2016-17. The golden first two attempts. You know, what happens is that in a first two attempts, you won't be having any baggages. Once you become the repeaters, your content will be more and more. Like, you have the content of the first year, then you have the content of the second year, then more content in the third year, fourth year, fifth year. And once you have prepared a content, it will become an emotional investment into it. Aapne emotionally invest kiya time. So you'll be like, yaar, maine notes banaye the 2016 mein, to chalo abhi pad leta hu. That is not very relevant, but wo emotional connection ho jata hai. So you'll be reading the notes again and again. Aur isse kya hota hai ki aapke paas pressure bahut hi ho jayega. Aur wo fir cover nahi hoga final exams ke liye. So once you become a repeater, challenges bahut hote hain. Aapka wo mental, aapka expectation hai na. Others, what happens is the first, second attempt people... Please mute yourself. So what happened in the first or second attempt, everybody will be asking you the question, whether we'll be able to clear this examination or not. But from the third, fourth or fifth one, you will be asking yourself the question, whether you will be clearing this examination or not. And then it becomes very difficult if you start questioning yourself. So the first two attempts were quite good for me as far as the GS or SA is concerned. And in 2017, I got the interview call too because of the marks. In GS, it was 423, in AC it was 161. So gave me the interview call. In 2018 too, I got the interview call. And in 2021, I got the interview call. Now let me write the optional marks and you will know where I was failing. It was 80 and then 93. So I was out of the race here. Despite doing so well in GS and SA, I could not get the interview call because I scored way too less in my optional. Just 80 and 93. It was mathematics then. The first four attempts I have gone with mathematics, and last two attempts I have gone with sociology. So I changed my optional in the fifth one. In the second year, I scored again 105 and 91. So it was 173, it was 196 overall. This was the reason why I could not get into the final list. Despite doing so well in GS, 423 and SA, 161. I could not get into the final list. I scored 165 in my interview. That is
average mark, you won't be rejected because of the interview with these marks. You will be rejected because of your mains marks. And the problem was there in the mathematics. Third year, I was not doing so well, especially in the essay, I came down to 118. But I got the interview call because I did well in my optional, 236. So somehow I managed whatever I lost here. Here again, I come down to 1 अगर आपने एफर्ट पुट इन नहीं किया है तो कोई चेंजेस नहीं आने वाले हैं. तो आपको आपकी गलतियों को पहचानना होगा. अपने मार्कशीट को अगर आप रिपीटर हो तो मार्कशीट को सामने रख दो. आपको आइडिया लग जाएगा कि आप कहाँ लैक कर रहे हो. आपको खुद ही आइडिया लगने लगेगा. हम क्या होता है ना, अपने स्ट्रेंथ पे ही वर्क करते रह जाते हैं. जो चीज़ें एक सेटअप में करते हैं वो करने लग जाते हैं. लेट मी टेल यू अ स्टोरी. व्हाट हैपन इज दैट व्हेन आई स्टार्टेड माय फॉर्मल प्रिपरेशन फॉर दिस एग्जामिनेशन, आई वाज अटेंडिंग वन कोचिंग इंस्टीट्यूट. लेट्स आई वाज अटेंडिंग वाजीराम एंड रवि देन 2014 वे बैक. तो मुझे पता था कि 16 वाज माय अटेम्प्ट. तो क्या होता था कि देर वॉज अनदर फ्रेंड हु वॉज ऑल्सो गोइंग टू अटेम्प्ट इन 2016. हम लोग सेम एज के थे, अंडर एज थे. तो आफ्टर क्लासेस एवरीबडी वॉज लाइक रीडिंग द नोट्स एंड वी वर लाइक चलो चाय पीते हैं. बहुत टाइम है, 2 साल है. सो यूज टू गो टू द टपरी वाला एंड टेक द टी. इट बिकेम ए हैबिट, यू नो. सो क्या होता था कि जब नेक्स्ट ईयर आया 2015 में, एंड नाउ वी हैड जस्ट 6-7 months टू अपियर इन द एग्जाम, फिर भी हमारा यही लगा रहा कि वी यूज टू गो टू द टपरी वाला, हैव द चाय, लुक एट द पीपल. यहाँ तक भी ठीक था. वी गेव द प्रीलिम्स, क्लियर्ड इट, वी वर राइटिंग द मेंस, और उस समय भी चाय वाले के पास आकर टपरी पर लोगों को देखते थे. वी वर लुकिंग एट द पीपल, करे बिकॉज वाई, दिस हैड बिकम द हैबिट. सो इनिशियली वॉट यू डू इट विल बिकम एन हैबिट. सो पढ़ाई में भी होगा. इफ यू आर रीडिंग लक्ष्मीकांत, आपने फर्स्ट से 10 chapters पढ़ा एंड यू लेफ्ट इट एंड स्टार्टेड रीडिंग बिपिन चंद्रा, यू रीड द फर्स्ट 100 pages. And then you switch to the economics, read the first few chapters, and then coming back to the Lakshmikant. So, pata kya hoga? You will start from one. By the time you reach to the 10th chapter, you will again close the book and start Bipin Chandra, 1 to 100, and then close it. It will become your habit. So, at the end of the day, you have read Lakshmikant, let's say 7 times, but you have read the first 10 chapters 17 times. And the rest, middle chapter 7 times, last few chapter 3 times. It will become your habit. So be very careful about it. And also the thing is that what happens is that if you are reading something and you are not able to understand the content, what you do that you mark it for the next time. कि अगर मैं next time पढ़ूंगा ना तो इसको थोड़ा सा solve कर दूंगा, अभी मैं इस पर ध्यान नहीं देता हूँ. If you skip it in the very first time, the next time भी जब आप पढ़ोगे you will skip it for the next time. The loop goes on. तो इन चीज़ों को ध्यान रखना है कि जो गलतियां हैं उसको जल्दी से सुधारना है, अगर नहीं तो वो हैबिट बनेगा और इससे हमें बच के रहना है. अगर इट इज़ अ गुड हैबिट देन इट इज़ फाइन, बट इफ इट इज़ नॉट हेल्पिंग यू देन वन हैज़ टू चेंज इट. सो व्हाट आई एम सेइंग इज दैट यू नीड टू बी वेरी फ्लेक्सिबल, यू नीड टू बी वेरी केयरफुल अबाउट एवरीथिंग. सो इन फोर्थ अटेम्प्ट आई वॉज लाइक इट डन एंड बहुत हो गया, अब इसको छोड़ना है, अब ये होगा नहीं मुझसे. सो आई टुक द सोशियोलॉजी एंड ये जो अटेम्प्ट था, यहाँ पर मैंने बैंक को भी छोड़ने का प्रोसेस स्टार्ट किया 2020 में. लाइक आई हैड रिजाइन द बैंक, सो आई वॉज इन द काइंड ऑफ नोटिस एंड ऑल पीरियड. एंड उसके बाद मैंने ऑप्शनल भी चेंज किया, कोविड भी आया यहाँ पर, सो एवरीथिंग वॉज लाइक हाफ हज़र्ड. और फिर मैंने सोशियोलॉजी उठाया और डिड द ब्लंडर. जीएस में तो खराब थे ही, सोशियोलॉजी में भी वैसे ही थे, 99 and 70. यू नो I scored way too less than the first attempt of mathematics. I 169 it is. So what worked well in my 2021? I gave one full year for my preparation. Like sab kuch scratch se start kiya. I came here. फिर मैंने अपने मतलब न्यू सीरीज से स्टार्ट किया. आई टॉक टू द सर, राहुल सर. इनको जो मैं बहुत पहले से जानता था, लाइक 2016-17 से जानता था. सो आई केम टू हिम, आई वाज लाइक मेरे कंटेंट जो बुक्स में है इट हैज़ गॉन ओल्ड, तो कुछ हेल्प करो. तो ही अलाउड मी टू हैव द क्रक्स नोट एंड ऑल. फिर मैं अपने सारे दोस्तों, पुराने वाले दोस्त जो सक्सेसफुल थे, उनको पकड़ा और बताया कि ये दिक्कतें हैं मुझे, एंड दे गाइडेड मी इन दिस रिगार्ड्स. तो यहाँ पे मैंने वर्क करना स्टार्ट किया. आई रेड फॉर वन फुल ईयर
और जो मैं नीचे चला गया था उसको फिर इम्प्रूव किया तो मार्क्स भी इम्प्रूव हुए हैं. क्या है कि अब मार्क्स स्कोर नहीं होता है उतना ज़्यादा नहीं आता, तो इन इफ एंड इफ यू सी इन दैट क्राइटेरिया 129 इन एसे इज एज गुड एज 150, क्योंकि इस बार के एसे के स्कोर्स नहीं है तो 129 इज लाइक अपर ब्रैकेट. जीएस में सही था. द थिंग विच वर्क फॉर मी वॉज 124 इन ऑप्शनल वन, 135 इन ऑप्शनल टू, 259, 260 इज काइंड ऑफ वन ऑफ द हाइएस्ट इन सोशियोलॉजी. लाइक one person has scored more than 300, two or three people have scored 280, and then I am there like 260, and then the rest 240, 250. So, जहाँ पर मेरे पूरे marks 200 में थे, वहाँ पर 260 में आए, and this has helped. In interview two, I got 173 marks. तो ये भी fair enough था to get me into the list. So, this is how it looks. I started very well in first or second attempt. Then somehow survived the process and then came back to clear it in the final go. So one has to be very careful in, you know, the planning the resources, ki kab karna hai, kab right moment hai. So this is how it is, okay? Are we going to the next one? Can we take the question in the last? Hi, hello. Let's take the question in the last, you know. I will be having the question answer session. So why guidance is important? Like I always tell people, you know, those who clear in the very first, second attempt, they are no good than you people. Everybody is equal in this regard. But they come with a better guidance. Like I said, UPSC has a certain way to approach it. And if somebody tells you the approach, you will be able to put your efforts in that and you will be able to get through the examination. टेक एनी टॉपर, उनका पीछे का 3 साल देख लो ना, तो यू विल बी रियलाइजिंग कि उनको बहुत अच्छे से गाइडेंस मिल गई थी. एंड आपको स्टार्टिंग किए 3 साल में आपके 3 अटेम्प्ट हो गए, तब आपको आइडिया लगता है कि ये होना था. सो दोज पीपल हु क्लियर इन द फर्स्ट सेकेंड अटेम्प्ट, लाइक आई हैड सेड अर्लियर, दे आर नॉट वेरी प्रोडिगी, दे हैव बीन शोन द वे एंड दे स्टार्ट गोइंग थ्रू इट. उनको ये पता ना, ये फर्स्ट सेकेंड जो निकालते हैं उनसे पूछना, वो वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं पढ़े होंगे. जो फर्स्ट सेकेंड अटेम्प्ट में निकालते हैं ना, आई बेट 75% ऑफ द देम उन वो वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं पढ़े होंगे. और जो रिपीटर्स होंगे उनसे पूछना, वो अपने प्रिपरेशन के बहुत अच्छा टाइम वर्ल्ड हिस्ट्री में दिए होंगे. लाइक 80% ऑफ द रिपीटर्स वुड हैव गिवन लॉट मोर टाइम टू द वर्ल्ड हिस्ट्री. सो दिस इज द प्रॉब्लम, जब आप रिपीट करते हो तो आप वो चीज़ें पढ़ते हो जो नहीं होता है. और जब फर्स्ट सेकेंड में जो वेल गाइडेड होते हैं उनको अच्छे से बताते हैं कि करना क्या है. सो दिस इज वन. सेकेंड टाइप के वही होते हैं, दोज हु रियलाइज देयर मिस्टेक्स एंड करेक्टेड इन द वेरी राइट मोमेंट. सो लाइक थर्ड फोर्थ अटेम्प्ट तक उनको पता चल जाता है कि व्हाट टू बी डन, और फिर उसके बाद वो क्लियर करते हैं. देन दे आर ऑल्सो द लास्ट मोमेंट में क्लियर करते हैं. एंड देन दे आर पीपल हु डोंट नो हाउ टू क्लियर दिस एग्जामिनेशन, इवन इफ दे आर गुड दे डोंट नो. तो ये होता है कि गाइडेंस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है. कॉलेज वाले में नहीं है कि यू हैव टू स्कोर 33%. इट इज़ अ वेरी कंपटिटिव एग्जामिनेशन एंड यू नीड टू हैव द गाइडेंस फॉर इट. सो इसका इंपॉर्टेंट ज़्यादा रोल है. दैट्स वाई द मार्केट इज फ्लोरेसिंग ना. बाहर जाके देखो कि आप बड़े बड़े बिल्डिंग हैं. दिस इज हाउ इट इज़, यू नो, क्योंकि चीज़ें वो सोशोलॉजी विल बी रीडिंग. डेविड ने बोला था कि डेविड एफ नोबल नाम है उनका, उनको क्या बोला था ना कि नॉलेज को लोग स्कार्स कर देते हैं एंड देन दे सेल इट. तो वही होता है कि गाइडेंस को स्कार्स कर दिए हैं एंड देन पीपल सेल इट. सो बहुत जगह बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं एंड उतना ज्यादा जाना नहीं है. वट एवर वी हैव एट आर हेल्प, उन रिसोर्सेज को यूज करना है, अपनी चीज़ों को सुधारना है. एंड वंस यू आर हेयर फॉर 1, 2, 3 or 6 months, यू हैव somebody as a mentor, आपको आइडिया लग जाएगा, बिकॉज यू आर इंटेलिजेंट enough टू अंडरस्टैंड द नर्व ऑफ दिस एग्जामिनेशन. सो 6-7 months में यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड द नीड, और उसके बाद अपने से ही कर लोगे. तो अपने पर फेथ रखना, और स्टार्टिंग पीरियड में यू टेक द हेल्प, जेन्यून हेल्प, उसके बाद अपने से करते रहो तो वो हो जाएगा. नाउ कमिंग टू द फोर्थ पार्ट, क्या है, इसी में एक और चीज़ बताऊँगा मैं. What actually happens in this examination? Let me tell you the crux.
अभी तक तो शायद बोरिंग हो, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आई विल आस्क यू टू पे अटेंशन हाउ इट वर्क्स एज पर माय अंडरस्टैंडिंग. लेट्स से दिस इज अ रैंडम ब्रेन, ओके, यू स्टार्ट द जर्नी बाय रीडिंग बुक्स. सो दिस इज द बुक, यू नो लक्ष्मीकांत, बिपिन चंद्रा और स्पेक्ट्रम और इकोनॉमिक्स, जियोग्राफी, एवरीथिंग यू नीड, योजना, कुरुक्षेत्र, एवरीथिंग, जो भी कुछ बोलते हैं. The entire book list will be there and you will read it. Please sit down. You will read it. So what is the main idea behind it is that you need to gather the information. So you read everyday newspaper, Mint, The Hindu, The Indian Express, Lakshmikant and on Flanagan and everything. You are doing it to gather the content in your mind. And at the end of the day, once you are done with the reading part, your brain will have the content in the very random fashion. Like, उसके पास सब चीजें होंगी, वो store करके रखा होगा. So very random fashion में वो store हो जाएगा. Once you start doing the test series, वहाँ पर जब questions आएंगे, so you will be asking the brain कि वो content है कहाँ पर, मैंने पढ़ा कहाँ था. So you will start recalling कि लक्ष्मीकांत के किस पेज पर मैंने ये वाला पढ़ा था, या बिपिन चंद्रा के कहाँ पढ़ा था, यानी मैंने न्यूज़पेपर में कहाँ पढ़ा था. सो वन यू स्टार्ट पुटिंग प्रेशर ऑन द ब्रेन ना, तो ये जो कंटेंट था ये रीअलाइन होगा और आपको पता चलेगा कि इस चैप्टर में ज्यादा इंपॉर्टेंस है. लाइक ये बिल्कुल अलाइन हो जाएगा और फिर रिकॉल पीरियड अच्छा होगा. यू विल बी, डू यू रिमेंबर जब लोग फर्स्ट टाइम आंसर राइटिंग स्टार्ट करते हैं, दे से कि मुझे बहुत ज्यादा टाइम लगता है, लाइक वन एंड हाफ आवर मोर देन द अलॉटेड टाइम, बिकॉज इनिशियली वेन यू स्टार्ट आंसर राइटिंग, यू ऑल्दो यू हैव द कंटेंट, यू आर नॉट एबल टू ब्रिंग इट ऑन द पेपर इन द लिमिटेड टाइम बिकॉज रिकॉल पीरियड खराब है. यू हैव द कंटेंट इन द ब्रेन बिकॉज द ब्रेन हैज नॉट बीन ट्रेंड टू कीप देम इन अ वेरी कंपाइल्ड मैनर. फिर धीरे धीरे जब आप आंसर राइटिंग करते हो या प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज करते हो, यू कम टू नो कि विच पार्ट इज मोर इंपॉर्टेंट, और वो पार्ट ब्रेन में हाईलाइटेड हो जाता है और फिर वो बनने लगता है. तो दिस इज हाउ इंटरनली इट वर्क्स. सो आपने बुक पढ़ा, वो कंटेंट आपके ब्रेन में गया, एंड देन यू स्टार्ट डूइंग द टेस्ट सीरीज, उससे पता चलता है कि आपका कंटेंट कौन सा इंपॉर्टेंट था और कैसे था, वो अलाइनमेंट करता है. नाउ थर्ड पार्ट क्या होता है, टेस्ट सीरीज इटसेल्फ बिकम ए सोर्स ऑफ योर स्टडी. टेस्ट सीरीज में चाहे वो प्रीलिम्स हो चाहे वो मेंस हो, दोनों टेस्ट सीरीज में थिंग्स विल बी विच यू हैव नॉट स्टडीड इन द बुक्स या करंट अफेयर्स की चीज़ें में. तो केस जो होता है यहाँ पर, आपका जो टेस्ट सीरीज होता है, टेस्ट सीरीज इट इटसेल्फ बिकम्स अ पार्ट ऑफ योर कंटेंट वाला. सब हो जाएगा, लास्ट में करते हैं इसको. सो टेस्ट सीरीज विल एक्चुअली हेल्प यू टू गैदर यू मोर एंड मोर कंटेंट. तो आपके बुक से जो था सेकेंड पार्ट में अलाइन हुआ, थर्ड पार्ट में एडिशन हुआ, और फोर्थ पार्ट में आपका सेल्फ एनालाइजेशन. सेल्फ एनालाइजेशन से क्या होगा, आपको पता चलेगा कि या तो बिपिन चंद्रा ही पढ़ना है, नहीं तो स्पेक्ट्रम पढ़ना है, क्योंकि आपको एक ही कंटेंट चाहिए, डुप्लीकेशन नहीं चाहिए. ठीक है, तो आप यहां से एलिमिनेट करने लगोगे. यू विल रियलाइज कि अच्छा, योजना मेरे लिए उतने बेटर नहीं है, क्योंकि आई गेट इट फ्रॉम द मंथली मैगजीन ऑफ द कोचिंग इंस्टीट्यूट आई एम टेकिंग द हेल्प फ्रॉम. तो यहाँ से बुक लिस्ट भी आपका रीअलाइन होने लगेगा. ये जो बुक लिस्ट है इट विल बी रीअलाइन. पहले जमाने में जीसी लोगों का नाम लेते थे, अब कोई नहीं लेता है, बिकॉज थिंग्स हैव बीन रीअलाइन. नाउ एवरीबडी नोज कि क्या इंपॉर्टेंट है. सो दिस इज अ फोर वे प्रोसेस ना, सबको समझ में आया ना. अब यू रीड द बुक, यू गैदर द कंटेंट, यू राइट द टेस्ट सीरीज, यू विल बी, योर कंटेंट विल बी अलाइन. टेस्ट सीरीज अगेन विल हेल्प यू टू गैदर द कंटेंट, एंड फोर्थ योर सेल्फ रिफ्लेक्शन विल हेल्प यू टू सॉर्ट आउट द बुक लिस्ट. नाउ क्या होता है, जो फर्स्ट स्टेज है ना, ये जो 6-7 का फाउंडेशन कोर्स होता है वो होता है. सेकेंड स्टेज हैज बीन एम्फेसाइज मोर एंड मोर, क्योंकि ये लाइफ टाइम तक चलेगा जब तक यू डोंट क्लियर दिस एग्जामिनेशन. यहाँ पर गाइडेंस मेंटोरशिप का इंपॉर्टेंट होता है, जब फर्स्ट एंड सेकेंड. लेकिन इसका जो टाइम लाइन होता है बहुत ही छोटा होता है, 6 months प्लस, ये हमेशा 2 months वाला आएगा. ये जो सेल्फ स्टडी टेस्ट रिफ्लेक्शन है ना, ये मेजर चंक है. ये जो टेस्ट सीरीज मैंने बोला जो करता है, ये आप सेल्फ स्टडी से करोगे ये वाला पार्ट.
तो ये जो चंक होता है या अदर बुक्स जो करोगे, ये वाला जो पार्ट होता है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका हिस्सा लेता है प्रिपरेशन का. सो एट द एंड ऑफ द डे मेनी टॉपर्स कम एंड दे से ना कि आई हैव डन द सेल्फ स्टडी. वो मेनली ये वाला दो प्रोसेस की बात करते हैं. जो थर्ड एंड फोर्थ प्रोसेस है, सेल्फ रिफ्लेक्शन एंड सेल्फ स्टडी बाई टेकिंग द टेस्ट सीरीज एज अ कंटेंट. तो जितने भी टॉपर्स को आप सुनोगे ना, दे विल बी सेइंग कि टेस्ट सीरीज करना है, मैंने कोचिंग नहीं किया, मैंने टेस्ट सीरीज किया, मैंने टेस्ट सीरीज से कंटेंट लिए और खुद से पढ़ाई किया. यू नो हाउ इट वर्क्स. थर्ड एंड फोर्थ स्टेज, वो फर्स्ट सेकेंड स्टेज को हटा देते हैं, क्योंकि अगर मेरे से भी पूछो ना, तो मैंने फर्स्ट सेकेंड स्टेज 6 साल पहले किया था. इट डज नॉट होल्ड एनी वाटर फॉर मी. सो आई वुड लाइक टू डिनाई इट कि ऐसा कुछ हुआ था मेरे साथ, क्योंकि मेरा रिजल्ट तो इस पर आया है, मैंने तो बहुत मेहनत की है थर्ड फोर्थ पर. बट इफ़ यू आर ऑनेस्ट, आपको ये वाला बताना होगा कि आपने बेस कहाँ बनाया था और आपके कंटेंट कैसे रियलाइन हुए थे. रियलाइनमेंट वॉज द रीजन आई वॉज एबल टू क्लियर प्रीलिम्स ऑल द 6 टाइम्स. फाउंडेशन वॉज द रीजन आई वॉज एबल टू गेट माई कंसेप्ट क्लियर. तो यहाँ पर ऐसे होता है, दिस इज द होल डायग्राम एंड वन हैज़ टू बी वेरी अवेयर ऑफ इट. थर्ड एंड फोर्थ पार्ट विल हैव अ मेजर चंक ऑफ योर प्रिपरेशन एंड फर्स्ट सेकेंड विल बी बेस स्ट्रक्चर. सो दिस इज टोटल प्रिपरेशन ऑफ इट एंड बी वेरी अवेयर ऑफ इट. इट विल हेल्प यू. नाउ कमिंग टू द यूपीएससी ट्रेंड्स. क्या बताएंगे यार, दिस इज द फनी वन. क्योंकि एक स्टोरी है, यू नो, लेट मी टेल यू. जंगल में दो बच्चे खेल रहे थे. द टू चिल्ड्रेन वेर प्लेइंग इन जंगल द फॉरेस्ट एंड ऑल ऑफ ए सडन दे सॉ अ टाइगर अप्रोचिंग देम. तो उनके पीछे बाघ दौड़ने आया एंड दे स्टार्टेड रनिंग टू सेव देयर लाइव्स. तो वो बहुत तेज भागे. एंड जो दूसरा बच्चा था, ही वॉज टेलिंग द फर्स्ट वन कि अरे यार, वी कैन नॉट आउट रन टाइगर. मतलब टाइगर से तेज तो भागेंगे नहीं. एंड अभी हम परेशान हो रहे हैं, वी आर गेटिंग टायर्ड. सो वाई टू गेट टायर्ड एंड देन किल्ड. इट इज़ बेटर टू स्टॉप रनिंग एंड गेट किल्ड. एटलीस्ट वन एफर्ट विल बी सेव ना. क्योंकि पसीने पसीने होके फिर मरोगे तो क्या ही फायदा है. तो ही वॉज गाइडिंग द अदर वन एंड द अदर किड वॉज सेइंग, एक्चुअली आई एम नॉट ट्राइंग टू आउट रन द टाइगर, आई एम ट्राइंग टू आउट रन यू. The moment I will outrun you, the tiger will catch you, kill you, and by that moment I will have enough time to save myself. UPSC is the tiger here. You cannot outrun the UPSC. बहुत सारे YouTube and बहुत सारे repeaters और बहुत सारे friends होते हैं ना, they will start analyzing कि UPSC ने ऐसा पूछा तो इस बार ऐसा पूछेगा, या फिर इस बार ऐसा पूछेगा, ये बहुत important है, 50th anniversary है, बहुत important है. You cannot outrun UPSC. It is the tiger in the jungle. तो इस अप्रोच में जाना ही नहीं. बहुत से एक और चीज़ आता था, ट्रिक्स एंड एलिमिनेशन. यू आर ट्राइंग टू आउटरन द यूपीएससी, इट वॉन्ट वर्क. दो तीन लकी हो जाएंगे बट नॉट एवरीबडी विल बी लकी, लेट मी टेल यू. सो इन चीज़ों को रखना है, यूपीएससी ट्रेंड को ध्यान देना है, जस्ट टू सी कि आपके प्रिपरेशन में कहीं गैप तो नहीं है. लाइक फ्यू थिंग्स यूपीएससी हैव स्टार्टेड आस्किंग एंड यू हैव नॉट प्रिपेयर्ड इट. सो उस चीज़ों को ध्यान में रखे, अपने प्रिपरेशन को स्ट्रांग करना है, नॉट द अदर वे राउंड कि आप चीज़ों को स्किप करोगे ये बोल के कि यूपीएससी अब ऐसा पूछती है, ये नहीं पूछती, तो आई वॉन्ट बी रीडिंग दैट. तो इन चीज़ों का नहीं करोगे. सो वॉट इज द लेटेस्ट ट्रेंड आई हैव टू से, लेट मी जस्ट एक प्रिलिम्स का बस बता देता हूँ, उसके बाद आई विल बी कमिंग टू द मेंस. ठीक है, यू नो जो सिविल सर्विसेज का एग्जाम होता है यूपीएससी में, दैट प्रिलिम्स इज ऑल्सो फॉर द इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज. एवरीबडी इज अवेयर ऑफ इट ना. फॉरेस्ट सर्विसेज एंड प्रिलिम्स इज द सेम ऑफ द सिविल सर्विसेज. पहले अलग होता था, अब दोनों का सेम होता है. सो सिंस फॉरेस्ट सर्विस हैज़ बीन इनकॉर्पोरेटेड इन द प्रिलिम्स, तो उनको भी तो टेस्ट करना होगा ना. सो एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी, एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी इज द सिलेबस ऑफ इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज, और उस पर उन बच्चों को टेस्ट करना है. दैट्स व्हाई द कंटेंट और द क्वेश्चन ऑफ एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी हैज इंक्रीज इन प्रीलिम्स. दिस इज वन ऑफ द रीजन. जो क्वेश्चंस आते हैं नेशनल पार्क पर, जो क्वेश्चंस आते हैं IUCN स्टेटस पर,
दैट इज मोर इन द टोन ऑफ द इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज, और उस कारण से प्रिलिम्स में ऐसे क्वेश्चन आते हैं. सो योर फोकस शुड ऑल्सो बी इन द एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी एज एन वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ दिस एग्जामिनेशन. तो लेटेस्ट फ्रेंड में प्रिलिम्स में ये वाला बोल सकते हैं. बाकी इफ यू एनालाइज पहले लोग मिडिएवल प्लस एंशियंट को इग्नोर कर देते थे क्योंकि नहीं आता था. मेनी क्वेश्चंस वेर नॉट फ्रॉम द एंशियंट एंड मिडिएवल. सिंस द स्पेक्ट्रम इटसेल्फ बिकम अ मॉडर्न हिस्ट्री, स्पेक्ट्रम जो था इटसेल्फ बिकम अ मॉडर्न हिस्ट्री, तो सबको पता चल गया. इनफैक्ट यूपीएससी नोज इट टू. तो इस बार यू नो कि मॉडर्न हिस्ट्री से कितने क्वेश्चन आए थे और एंशियंट एंड मिडिएवल से कितने आए थे. सो वन हैज़ टू प्रिपेयर द एंटायर थिंग. अब वो वाली बात नहीं रही है कि अगली बार हम मॉडर्न मत पढ़ के जाना बाई थिंकिंग कि एंशियंट एंड मिडिएवल से ही क्वेश्चन आ रहे हैं. नो, यू हैव टू कीप योर प्रिपरेशन वेरी बैलेंस्ड. सो डू नॉट इग्नोर एनी एस्पेक्ट ऑफ इट. जब गिव द इक्वल अटेंशन एज व इन द सेम टाइम स्टैटिक पोर्शन एंड डायनेमिक पोर्शन. स्टैटिक इन द सेंस विच यू रीड एनसीईआरटी, विच यू रीड द स्टैंडर्ड बुक, और डायनेमिक जो करेंट अफेयर्स है, दोनों को इक्वल रखना है, किसी को लॉप साइडेड मत करना. हाँ, एज पर द ट्रेंड लेट मी टेल, स्टैटिक विल डोमिनेट इन द प्रिलिम्स एंड डायनेमिक विल डोमिनेट इन द मेंस. तो ओवरऑल प्रिपरेशन में दोनों ही होने चाहिए. स्टैटिक विल हेल्प यू इन द प्रिलिम्स, डायनेमिक विल हेल्प यू इन द मेंस. बट ऐसा होगा कि मे बी वो प्रिलिम्स में ही डायनेमिक कर दें और मेंस को स्टैटिक कर दें. तो आप जब फर्स्ट डे पर जाते हो ना प्रिपरेशन के बाद, तो यू नीड टू बी वेरी प्रिपेयर फॉर बोथ द एस्पेक्ट्स, चाहे वो स्टैटिक हो चाहे डायनेमिक हो. तो इन चीज़ों को रखना. तो दिस इज हाउ द ट्रेंड इज गोइंग ऑन. तो ट्रेंड का मतलब यही है कि यू जस्ट यूज द नॉलेज टू फिल द गैप्स इन द प्रिपरेशन, दैट इट इज. आप क्वेश्चन को मत जाना कि ये पूछेंगे ये नहीं पूछेंगे, दैट विल हैव ए वेरी डेबिलिटेटिंग इम्पैक्ट. वो नहीं होगा, फिर आपके प्रिपरेशन में गैप्स रहेंगे. तो प्लीज़ उसके लिए मत करना आप लोग. कमिंग टू द If you ask me the question, what if the pattern of UPSC has changed over the years? Like I have been attempting this examination since 2016 and writing all the prelims and mains consecutively. If you ask me if the pattern of UPSC examination has changed over the year, my answer will be that there is no structural change. मतलब कोई structural change नहीं है. The questions वैसे ही pattern में आते हैं, उसी portion से आते हैं. जस्ट कुछ चीज़ें चेंज हुई है. अर्लियर दे यूज टू आस्क मी कि वॉट इज दिस, अब वो पूछते हैं हाउ इज दिस. और 2021 में उन्होंने दोनों पूछ दिया था क्या वॉट एंड हाउ. तो पहले होता था कि वॉट डू यू मीन बाय दिस, तो आपने जो पढ़ा है वो लिख दोगे. फिर उन्होंने पूछने लगा हाउ इज दिस, तो आपने जो पढ़ा है उसको कहीं कंटेक्स्ट में डाल के लिखोगे. और अब वो दोनों को इंटीग्रेट करते हैं कि व्हाट इज एंड हाउ इज दिस. तो क्या है कि स्ट्रक्चरल चेंजेस नहीं हुए हैं. पहले क्या होता था, अब कैसे होता है, ये पूछते हैं. अब दोनों पूछते हैं, तो कोई स्ट्रक्चरल चेंज नहीं है. आप जो पढ़ रहे हो वो उसी लाइन पर है, तो इसको ध्यान में रखना. वो होता है कई कई बार निकल जाते हैं अंदर से कि बहुत ही डायनेमिक क्वेश्चन था. वो तीन चार होते हैं, तीन चार को हाईलाइट किया जाता है. यू नीड टू हैव द बैलेंस इन योर प्रिपरेशन, दिस इज हाउ इट इज. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. नाउ कमिंग टू द एसे वन, इसमें थोड़ा सा फंडामेंटल चेंज हुआ है. यू नो 2016-17 बाकी 14-13-10 वो एसे वाज अ बिग जीएस आंसर. ऐसा लगता था ना कि उन्होंने एक जीएस का क्वेश्चन दिया है, इंस्टेड ऑफ आस्किंग फॉर 250 वर्ड्स दे हैव आस्क्ड टू राइट इन द 1000 वर्ड्स. ऐसे ऐसा फील होता था, बिकॉज दे यूज टू आस्क क्लाइमेट चेंज गुड और बैड. तो पता चला GS3 उठा के पटक दिया वहाँ पर और पूरा 1000 वर्ड डाल दिया. दे यूज टू आस्क द फेडरलिज्म इज द विल, फेडरलिज्म एज ए विल फॉर इंडियन डेमोक्रेसी. तो पता चला GS2 उठा के वहाँ पर रगड़ दिया. तो अर्लियर द ऐसे यूज टू बी लाइक अ फुल फ्लेज GS क्वेश्चन हैविंग 1000 वर्ड्स इन स्टेड ऑफ 250 वर्ड्स. अब बहुत इजी होता है ना उसी. सो दिस इज हाउ इट वाज. यू नो नाउ दे स्टार्टेड ब्रिंगिंग अ चेंज इन इट. सो 2019 में
एक क्वेश्चन फिलोसॉफिकल सब्जेक्टिव था, फिर 20 में एक सब्जेक्टिव था, एंड 21 में सारे सब्जेक्टिव थे, फिलोसॉफिकल थे ऑल। इससे क्या होता ना कि यू हैव टू ब्रिंग द कंटेंट विच यू हैव प्रिपेयर्ड ओवर द एंटायर प्रिपरेशन जो आपने रखा है, एंड हाउ क्रिएटिव यू आर, हाउ क्लियर यू आर इन द लैंग्वेज। ऐसे का जो नीड होता है ना क्लैरिटी इन द लैंग्वेज डायमेंशन ऑफ थिंकिंग, वो उसमें पता नहीं चलता था क्योंकि वो आपकी लैंग्वेज पहले थी नहीं। जीएस के आंसर्स उठाते थे और लिख देते थे, तो वो दैट वॉज नॉट योर लैंग्वेज एंड दैट वॉज नॉट योर डायमेंशन ऑफ थिंकिंग, दैट वॉज द वॉट यू हैव बीन टॉट इन द क्लासेज, वॉट यू हैव स्टडी इन द बुक्स, तो वो लिखते थे। सो यू पीएससी स्टार्टेड आस्किंग द फिलोसॉफिकल। अब पता है ये क्वेश्चन क्या होता है, लाइक दिस ईयर द क्वेश्चन वॉज हैंड्स विच रॉक द क्रेडल रूल्स द वर्ल्ड। ठीक है, इसका बहुत ही ज़्यादा इंटरप्रिटेशन है। मैनी पीपल रोड ऑन द वुमेन एम्पावरमेंट, मैनी पीपल रोड ऑन द फार्मर एम्पावरमेंट, बहुत लोगों ने बहुत डायमेंशन में खींच के रखा। जो मेन ऑथर इस चीज़ को बोला था वो लिखा था कि मदर इज द मोस्ट पावरफुल, लाइक KGF स्टाइल में माई मदर इज एवरीथिंग। तो मीनिंग कुछ और था, इसके इंटरप्रिटेशन कुछ और हुए और इसके बहुत सारे डायमेंशन लिखे गए। सो दैट इज टू ब्रिंग आउट योर क्लैरिटी इन द लैंग्वेज, योर डायमेंशन ऑफ थिंकिंग इन द एसे, एंड दैट इज वाई दे हैव गॉन एब्स्ट्रैक्ट। सो दिस इज द इंटेंट ऑफ इट, कि आप हो क्या, कैसे यूज कर रहे हो उसको यहाँ बुलाना है। दिस इज द ट्रेंड, दैट्स वाई यू आर ब्रिंगिंग द फिलोसॉफिकल। एज फार एज द एसे इज कंसर्न, आई विल बी हैविंग अ सेशन ऑन इट, लाइक 23 को ओरिएंटेशन आई हैव, तो आई विल बी डिस्कसिंग इट इन डिटेल। कमिंग टू द GS क्वेश्चंस, GS 1 में पहले सोशल इश्यूज कम होते थे, GS 1 में सोशल इश्यूज कम होता था। नाउ इट कवर 75 मार्क्स, सो यू कैन नॉट इग्नोर इट। ठीक है, एंड पीपल हैज स्टार्टेड इग्नोरिंग ज्योग्राफी, इस बार का वो 2021 में आया ज्योग्राफी। सो दैट इज व्हाई आई एम टेलिंग यू कि हैव योर प्रिपरेशन वेरी बैलेंस्ड, क्योंकि कब ज्योग्राफी आ जाए कब नहीं आए तो मुश्किल है। यू कैन नॉट आउटरन द टाइगर इन द जंगल, तो बी प्रिपेयर्ड फॉर एवरीथिंग, तो वैसे करके जाना है। GS 2 इज एज गुड एज प्रीवियस ईयर्स। GS 3 में वही मैंने बोला, इकोनॉमिक्स थोड़ा सा स्टैटिक गया, एनवायरमेंट डिजास्टर मैनेजमेंट वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छे क्वेश्चंस आते हैं, तो इन दो टॉपिक को बनाना है, एनवायरमेंट डिजास्टर मैनेजमेंट पढ़ना है। GS 3 में मार्क्स बहुत ही कम थे, 2019-20 में मेरे कम थे, क्योंकि दे एनरोल्ड दिस न्यू वन, कितने थे मेरे 65 था एंड 69 था, और ट्रेंड यही था कि टॉपर्स 90 ला रहे थे, बाकी बच्चे 80 ला रहे थे, और मेरे से भी नीचे वाले थे जो 60 में ला रहे थे। क्यों? क्योंकि डिजास्टर मैनेजमेंट और एनवायरमेंट इग्नोर हो रहा था, एंड इट वेयर दिस वेयर लाइक ऑक्यूपाइंग अराउंड 70-80 मार्क्स, तो वो स्कोर हो नहीं रहा था वहाँ पर। एंड इकोनॉमिक्स में भी एग्रीकल्चर पूछने लगे थे, तो दैट वॉज नॉट प्योर इकोनॉमिक्स। सो इंटायर GS में मार्क्स कम हो रहे थे, GS 3 में मार्क्स कम हो रहे थे, तो वन हैज़ टू। और ये सारे टॉपिक्स हैं, आप सिलेबस खोलोगे ना, एग्रीकल्चर भी है, डिजास्टर मैनेजमेंट भी है, एनवायरमेंट भी है आपके GS 3 में, बट क्योंकि एज पर द वेल एस्टैब्लिश ट्रेंड हम उनको इग्नोर कर देते थे, या बहुत ही टैंजिबल नहीं पढ़ते थे, लाइक थोड़ा सा ऊपर से पढ़ के चले गए तो मुश्किल हो जाता है। तो कीप दिस थिंग इन माइंड कि आप जब प्रिपेयर कर रहे हो तो फुल फ्लेज करना है। GS 4, ये पता है एथिक्स इंट्रोड्यूस हुआ था इन द ईयर 2013 और तब से इवॉल्व कर रहा है। अभी भी UPSC खुद वो ऑप्टिमम लेवल पर नहीं आया है कि पता हो कि मेरा एथिक्स का क्वेश्चंस किस स्टैंडर्ड को होंगे, लेकिन इवन इफ UPSC इज स्टिल इन द एरा ऑफ इवोल्यूशन। सो अर्लियर दे यूज टू आस्क द डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन। 2013 में क्वेश्चन आया था कि वॉट इज हैप्पीनेस टू यू, मूवी वेनिला स्काई, उसमें ये बार बार क्वेश्चन होता था, व्हाट इज हैप्पीनेस टू यू। तो ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं, व्हाट इज हैप्पीनेस टू यू, मतलब आपके पास लोकस ऑफ कंट्रोल था, लाइक व्हाट डू यू मीन बाय दिस, गिव एग्जांपल ऑफ योर लाइफ जहां पर आपने इंटीग्रिटी दिखाई है। सो सच क्वेश्चंस वेर देयर इन 2013। नाउ इन 2021 व्हाट इज इंटीग्रिटी एज पर प्लेटो, ठीक है, दे हैव इवॉल्व्ड। केस स्टडी में भी they don't ask you are IAS or IPS,
फिर डंडा वंडा निकल जाता है कि मारने लगेंगे सबको सुधार देंगे किस स्टडी में. नाउ दे आस्क यू यू आर द इंडियन रेवेन्यू सर्विस ऑफिसर और हमें पता ही नहीं होता कि IRS करते क्या यार. और वो क्वेश्चन आ गया था 2020 का था एक केस स्टडी. इट वॉज ऑन अकाउंट ऑफ बजट कि हाउसिंग के लिए इतने फंड अलोकेशन थे और पेट्रोलियम कंपनी को एस्टेब्लिश करने के लिए इतने थे. हाउ विल यू री अलोकेट दिस. और उसमें पूरा IRS या उस ऑडिट उनका नॉलेज यूज़ करना था, जैसे बजट का नॉलेज यूज़ करना था. हाँ वैसे वाली चीज़ों को यूज़ करना था. सो इट इज़ स्टिल इन द इवोल्यूशन प्रोसेस. तो आपको हमेशा ये रखना है कि माइंड सेट ओपन होना चाहिए. यू नीड टू हैव जो थिंकर्स पार्ट होते हैं इसमें एथिक्स के, प्लेटो, अरिस्टोटल और एक्विनेस, कंसिक्वेंशियलिज्म, कैंट, उन सबको थोड़ा बहुत पढ़ना है. और इसमें स्कोर कैसे आता है, यू रोट एन आर्ग्यूमेंट. जैसे आप ऑप्शनल करोगे ना, इन ऑप्शनल यू डोंट हैव टू राइट योर आंसर लाइक द GS. इन ऑप्शनल इफ यू राइट समथिंग यू हैव टू लेजिटिमाइज द आर्ग्यूमेंट बाय कोटिंग द थिंकर हु हैज सेड द सेम. सो इफ आई एम राइटिंग समथिंग इन सोशियोलॉजी लेट्स से आई विल हैव टू कोट कार्ल मार्क्स ने ये बात कही थी, देन आई विल बी गेटिंग द मार्क्स. इन द सेम वे इन एथिक्स इफ यू आर राइटिंग के एंड जस्टिफाइज द मीन्स, सो यू हैव टू कोट द पर्सन हु हैज सेड इट. यूटिलिटेरियन का नाम लेना है, जॉन स्टुअर्ट मिल आएंगे ही आएंगे. वंस यू राइट जॉन स्टुअर्ट मिल यू विल बी गिवन मोर मार्क्स देन अदर्स. ठीक है, तो उस तरह से आपको लेजिटिमाइज करना है हर आर्गूमेंट को. सो यहाँ पर क्वेश्चन मोर और लेस उतने इन्वॉल्व नहीं हुए हैं, बट आपका आंसर टॉपर्स ने इवॉल्व कर दिया. अब वो पहले ऐसे बोलते थे, अब वो लेजिटिमाइज करने लगे हैं, तो आपको भी वैसे करना होगा, कवर करना होगा. तो दिस इज द ट्रेंड, द रिसेंट ट्रेंड इन GS4 एंड दिस इज ओवरऑल द UPSC ट्रेंड्स. द इम्पॉर्टेंस ऑफ द आंसर राइटिंग, मैंने पिछले क्लास में से बोला था इम्पॉर्टेंट आंसर राइटिंग का क्या है. लाइक एवरीबडी इज इंटेलिजेंट एनफ, एवरीबडी नोज द कंटेंट. आप 4 साल 3 साल 2 साल पढ़ते हो ना, ऑलरेडी यू नो द कंटेंट. मैं वो फिर से एग्जाम्पल रिपीट करूंगा, वो 1750s. तो क्या होता है कि जब हम आंसर लिखते हैं ना, लेसे द क्वेश्चन इज लाइक एक्सप्लेन द इम्पॉर्टेंस ऑफ द पीरियड 1757 to 1764. दिस इज द क्वेश्चन, एक्सप्लेन द इम्पॉर्टेंस ऑफ the period 1757 to 1764. Now the examiner does not know you personally, so he will come to know about you through the answer you have written, how talented, how knowledgeable you are. So the moment you have seen the 1757 1764, you know what is this 1757. Everybody must be aware ki ye kya tha, battle of Palasi tha na, ha, and 1764 battle of Buxar tha. एंड ये हुआ कहाँ था, बिहार बंगाल रीजन में हुआ था. सो एवरीबडी इज अवेयर ऑफ इट. सो इट विल स्टार्ट राइटिंग के पॉइंट्स में बना दिया, बट इसमें लूप होल पर सबको ही लिख देगा इस चीज़ को. बट प्रॉब्लम यह है कि चीज़ें छूटेंगी. 1761 थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, मराठा गॉट डिफिटेड. एंड 1758 to 1763 थर्ड एंग्लो फ्रेंच वॉर. Here Maratha got defeated, so they could not challenge the British. French got defeated, so they could not challenge the British. Indian Empire got defeated here, so they could not challenge the British. That is why the British became the supreme power. Now your answer will be in Battle of Buxar and Palasi. You will be leaving out important sections of Panipat as well as Third Anglo-Carnatic War, French War, the Carnatic. अब ये किसी को भी पता है, अगर मैंने अभी चारों बोल दिया ना, ये सबको पता है कि पानीपत का थर्ड बैटल कब हुआ था और क्यों हुआ था, किसके बीच हुआ था, उससे क्या इम्पैक्ट पड़ा. लेकिन वहाँ पर जब आप आंसर लिखोगे ना, 1761 क्लिक ही नहीं करेगा. यस, ये वाला क्लिक नहीं करेगा, ये तो बिल्कुल ही नहीं करेगा, एंग्लो फ्रेंच वॉर. तो आपके पास कंटेंट था लेकिन आपने लिख नहीं पाए, और एग्जामिनर विल अंडरस्टैंड कि आपको वो पता ही नहीं था. सो दिस इज हाउ यू हैव टू मेक द कम्युनिकेशन. और ये चीज़ें पेपर पर तब आएंगी जब यू आर राइटिंग द आंसर्स. फिर एक चीज़ बताता हूँ क्या होता है. वो जो मैंने चार प्रोसेस बताया था ना, बुक वाला, तो जब हम एवरीडे न्यूज़पेपर पढ़ते हैं ना, तो हर चीज़ को पॉइंट्स बनाते हैं, नोट्स पे लिखते हैं या हाईलाइट करके स्टोर कर लेते हैं. देन आफ्टर वंस यू आर राइटिंग द आंसर, सो व्हाट यू डू, यू रीड इट लेजरली. मतलब लीजर पीरियड में यू रीड एवरीथिंग, आपको लगता है सब पढ़ लेता हूँ. वंस यू स्टार्ट राइटिंग द आंसर, यू विल रियलाइज कि किसी भी टॉपिक पर
आप दो पॉइंट से ज्यादा नहीं लिख सकते हो किसी भी टॉपिक पर, दो पॉइंट से ज्यादा नहीं, क्योंकि आपके सब सेक्शंस होते हैं, सब हेडिंग होते हैं, तो आप किसी भी सब हेडिंग में दो से ज्यादा नहीं जाओगे। तो फिर आप जब न्यूज़पेपर पढ़ोगे या कुछ भी पढ़ोगे ना, आप दो पॉइंट से ज्यादा पढ़ने की कोशिश नहीं करोगे। इनफैक्ट द टू मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यू विल पिक अप। सो अर्लियर यू आर रीडिंग फॉर द लेजर, नाउ यू विल बी रीडिंग फॉर द राइटिंग द आंसर। एंड वंस यू आर रीडिंग फॉर राइटिंग द आंसर, विच इज द थर्ड एस्पेक्ट जो मैं बोल रहा था, टॉपर जिस पर एम्फेसाइज करके बोलते हैं कि मैंने कहीं से कोचिंग वोचिंग नहीं लिया है, वो वहां से होता है। वंस यू आर रीडिंग द थिंग्स टू राइट द आंसर, आपको बहुत ही अच्छा गाइडेंस मिलता है कि करना कैसे, कौन से पॉइंट्स को पढ़ना है, कौन से पॉइंट्स को छोड़ना है। तो आंसर राइटिंग बिकम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ योर प्रिपरेशन। और वन ऑफ द रीजन कि मेरा पिछले तीन अटेम्प्ट में बहुत ही खराब रिजल्ट हुए, क्योंकि आई वॉज वर्किंग, आई वॉज नॉट गेटिंग द टाइम, तो मैं आंसर राइटिंग नहीं करता था। मैं सोचता था जो है दिमाग में बस उसका यूज करके वहां लिखूंगा। सो इट गॉट रिफ्लेक्टेड इन माई मार्क्स। एंड इन दिस अटेम्प्ट आई केम प्रिपेयर्ड फॉर एवरीथिंग, आई डिड द आंसर राइटिंग, चाहे ऑप्शनल हो, चाहे वो GS हो, चाहे वो AC हो। इनफैक्ट मैंने AC का इस बार लिखा। आई यूज टू लाइक एरोगेंट था मैं बोलता था पता क्या लोगों को, आई हैव ऑलरेडी रिटन, लाइक बिफोर दिस अटेम्प्ट आई हैव रिटन 10 essays फॉर द UPSC एग्जामिनेशन, इन द एग्जामिनेशन इवेल्युएटेड बाई UPSC, तो मुझे ज़रूरत ही नहीं है। दिस वॉज माई एरोगेंस। एंड फिर उसके बाद मैंने इसको थोड़ा सबड्यू किया, मतलब कि आई हैव टू बी लाइक ए नाइव हेयर, आई हैव टू राइट द आंसर, गेट इन द टच, बिकॉज मैं वो टच लूज कर गया था, एंड कम बैक अगेन। एंड दिस इज द रीज़न वाई आई स्कोर 129 एंड इट हैज़ हेल्प मी। अदर्स हैव स्कोर 9700। आई थिंक द मीडियन मार्क्स इन द AC दिस ईयर इज 105 to 110। दिस इज द मीडियन मार्क्स। तो इस तरह से होता है। तो आपको बहुत ही जरूरी है कि यू राइट द आंसर। एंड रीडिंग एंड राइटिंग स्किल आर टू डिफरेंट वन, तो दोनों को कॉम्प्लीमेंट करना है। सो दिस इज हाउ इट इज, इंपॉर्टेंस ऑफ आंसर राइटिंग। इंपॉर्टेंस ऑफ ऐसे, आई थिंक इसको तो कवर करा मैंने पिछले सारे डिस्कशन में, कि बिकॉज ऑफ द ऐसे आई हैड गॉट द इंटरव्यू कॉल, जबकि मैंने ऑप्शनल फ्लंक कर दिया था। लाइक आई स्कोर 196 इन ऑप्शनल, बट वॉट आई डिड, आई स्कोर 161, तो मान लो 30 नंबर वहां से सब मैनेज हो गए, सो इट बिकम लाइक 230। फर्स्ट फोर आइटम मैथमेटिक्स था, लास्ट टू आइटम सोशोलॉजी था। एंड देन आई स्कोर 423 इन GS, तो उसके 20 नंबर जोड़ गया, तो ऑप्शनल 250 हो गया उस हिसाब से, मेरा एवरेज कर दिया। तो ऐसे इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको ये कम एफर्ट्स में ज़्यादा देता है। लेट मी टेल यू कैसे, थोड़ा सा बताऊँगा। तो ऐसे में भी वही होता है, कंटेंट आपके पास होता है, बट सिंस यू डोंट राइट द ऐसे वो आएगा नहीं। दिस ईयर द क्वेश्चन वॉज सम प्रैक्टिसेस आर बेटर दैन द अदर प्रैक्टिसेस, फ्यू प्रैक्टिसेस आर बेटर दैन द बेस्ट प्रैक्टिसेस, ऐसा है। और आपको ये ऐसे लिखना है, इट लुक्स लाइक वेरी फिलोसॉफिकल और वेरी एब्स्ट्रैक्ट कि क्या है यार, देर आर फ्यू प्रैक्टिसेस बेटर दैन द बेस्ट प्रैक्टिसेस। तो एथिक्स 4 उठा लो, इसमें तो प्रैक्टिस ही प्रैक्टिस बात करते हैं ना। तो यहां पर बात कर लो कि कैंट ने बोला था कि मींस बेस्ट प्रैक्टिस है, इट इज डियोंटोलॉजी। स्टुअर्ट मिल ने बोला था कि एंड इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस, ठीक है। सो इफ दिस इज द बेस्ट प्रैक्टिस इट इज स्टिल द बेटर वन, और दिस इज द बेस्ट प्रैक्टिस इट विल बी द बेटर वन। सो देर इज ऑलवेज अ बेटर प्रैक्टिस टू द बेस्ट प्रैक्टिस। इंडियन स्कूल ऑफ फिलोसफी, सांख्याई, वैशेषिका, इन्होंने कुछ कुछ बोला था। चारवाका ने क्या बोला था, मेटरलिज्म इज द ग्रेटेस्ट वर्च्यू, मतलब टेक लोन ड्रिंक घी, उनका वही था ना। तो हर किसी का अलग है। इफ वन इज हैविंग डिटैचमेंट इज द बेस्ट प्रैक्टिस, लाइक बुद्धिज्म में था कि डिटैचमेंट इज द बेस्ट प्रैक्टिस, चारवाका ने जस्ट अपोजिट बोला था उसका कि दैट इज बेटर वन। सो ऐसे जब कोट करोगे ना अपने GS वाले नॉलेज में, इवन कॉन्स्टिट्यूशन इज कॉल्ड द बेस्ट प्रैक्टिस कहते हैं ना, बट कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ हैज अंडरगॉन 105th टाइम्स ऑफ अमेंडमेंट, सो देर इज ऑलवेज अ बेटर प्रैक्टिस टू द बेस्ट वन। तो ये सब GS के कंटेंट से ही बोल रहा हूँ, मतलब इसके लिए मैंने कुछ एक्स्ट्रा नहीं पढ़ा है। वी हैव रेड इन द हिस्ट्री, वी हैव रेड इन द एथिक्स, वी हैव रेड इन आवर पॉलिटी, बट उन चीज़ों को ऐसे में ला के डालना कैसे है, तो वो चीज़ें यहाँ पर करती है। अरे आई विल बी टेकिंग दिस एंटायर ऐसे लाइक कैप्सूल समथिंग, सर ने मुझे बोला है कुछ करने के लिए, लाइक ही हैज आस्क्ड मी टू टेक द क्लासेस ऑन ऐसे, सो आई विल बी टेकिंग द ऐसे क्लासेस। उन्होंने आई बी टेकिंग ओरिएंटेशन ऑन 23rd, I will be taking the orientation on 23rd 11 AM. उन्होंने बोला है कि ऐसे अच्छे से बात करना है,
So I'll be taking this and शायद सर कोई क्लासेस भी स्टार्ट करें. So we will see. तो ये ऐसे क्या हुआ? ऑप्शनल इंपॉर्टेंस. अगर इफ आई एम गिवन द टाइम मशीन ना टू गो बैक इन टाइम एंड हेल्प माई यंगर सेल्फ, मेरा सबसे बड़ा ये रहेगा. द बिगेस्ट एडवाइस टू द अमन ऑफ 2015 विल बी टेक केयर ऑफ द ऑप्शनल. इट वॉज द एकिलिस हील फॉर मी. ऑप्शनल का इंपॉर्टेंस इज वेरी वेरी, मतलब आई डोंट नीड टू टेल यू कि क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एवरीबडी नोज इट. इट इज द मेजर चंक, इट इज योर फील्ड एंड वन हैज टू बी वेरी रियली गुड एट इट. अगर ऑप्शनल आपने कुछ लिया है एंड इफ इट इज नॉट वर्किंग, बी बोल्ड इनफ टू चेंज इट. बहुत सारे लोग, अनुदीप दूरी सेट्टी सर, ही चेंज हिज ऑप्शनल फ्रॉम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन टू एंथ्रोपोलॉजी एंड बिकम द ऑल इंडिया रैंक वन. उनके औसत रीजन से उन्होंने बहुत चीज़ें इंप्रूव कर दी थी, बट ही चेंज द ऑप्शनल. देर आर मेनी टॉपर्स जिन्होंने ऑप्शनल चेंज करके फिर रिजल्ट निकाला है. सो बी वेरी वेरी ऑफ इट. ऑप्शनल में एफर्ट्स लगते हैं, ऑप्शनल में तो गाइडेंस भी बहुत लगता है, बिकॉज बाकी चीज़ों को लोग बोलते हैं कि दे आर ऑन ऑफ 12 लेवल और ग्रेजुएशन फर्स्ट. ऑप्शनल में एमए को भी टच कर जाते हैं, लाइक मास्टर्स लेवल भी टच करते हैं. इफ यू टेक द सोशियोलॉजी यू हैव टू रीड द एमए इग्नू. तो मास्टर्स का लेवल टच होता है, दे नीड कंटेंट मोर देन एनीथिंग एल्स. आपको लगना चाहिए कि समबडी इज रियली राइटिंग द कंटेंट. सो ऑप्शनल मैटर्स द मोस्ट एंड इसमें आपको गाइडेंस की भी जरूरत पड़ेगी, आपके एफर्ट्स की भी जरूरत पड़ेगी. सो वही चीज़ है. आई हैड मैथमेटिक्स जो वर्कआउट नहीं कर रहा था. मैंने इसलिए लिया क्योंकि आई वॉज मैथमेटिक्स ऑनर्स, तो मुझे लगा कि काफ़ी अच्छा होगा. बट व्हेन आई केम टू सी द सिलेबस ऑफ यूपीएससी, इट हैड फ्यू टॉपिक्स विच आई हैड नॉट स्टडीड इन ग्रेजुएशन, लाइक स्टैटिक डायनेमिक फ्लूइड मैकेनिक समथिंग कुछ था, वो कभी पढ़ा नहीं था और वो मैं पढ़ भी नहीं पा रहा था. देन आई ज्वाइन द बैंक तो टाइम मिलता नहीं था. सो वॉट हैपन इज दैट आई स्टार्टेड रीडिंग मैथमेटिक्स. कैसे क्वेश्चन है, चलो ऐसे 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 हुआ. इंस्टेड ऑफ सॉल्विंग मैथमेटिक्स आई वॉज स्टार्टेड रीडिंग मैथमेटिक्स. सो आफ्टर दैट वेन एवर आई टुक द एग्जाम I got stuck in the third or fourth step itself. Or maths take a very humongous time. So many people who have time leisure, they can go for maths, can practice it. It is very much rewarding. But since I was not having the time and whatever the guidance, so I switched to sociology. And I think I have done well. Like I can have the discussion on how to go for sociology and what to do. So agar kuch hoga to main us par bhi kabhi baat kar lunga ki sociology kaise karna hai. या इफ़ यू देर इज अ टेस्ट सीरीज आई हैव आस्क्ड सर कि आई विल गाइड द स्टूडेंट बाई चेकिंग द आंसर्स कि कहाँ पर होता है. सोशियोलॉजी का क्या होता है ना, इट इज़ वेरी इजी टू रीड बट वेरी डिफिकल्ट टू राइट. तो दिस इज द प्रॉब्लम सोशियोलॉजी. सो आई कैन चिप इन देयर एंड गाइड. सो ऑप्शनल का इंपॉर्टेंस आई विल स्किप इट, एवरीबडी नोज इट. दिस इज द साइनिक वन अन इन यूपीएससी प्रिपरेशन. इफ यू आर गुड इन इट यू आर गुड एट एवरीथिंग. दिस इज हाउ इट इज. सोशियोलॉजी स्ट्रैटेजी अभी है क्या यहाँ पर सोशियोलॉजी वाले? सारे पीएसआईआर वाला, बाकी एनीबडी फ्रॉम सोशियोलॉजी हियर? टू पीपल, शरद एंड विजया. ओके ठीक है. सोशियोलॉजी के लिए आई विल आस्क सर ने मुझे पूछा है, ही हैज आस्क्ड मी टू, क्योंकि मेरे पास 2 महीने टाइम है और मैं ऐसे बैठा हुआ हूँ, तो ही आस्क्ड मी कि अमन थोड़ा कॉपी देख के बता देना कि वेयर द स्टूडेंट्स आर लैकिंग, उनको लिखने में कहाँ प्रॉब्लम होती है. बिकॉज सोशियोलॉजी इज इजी टू रीड डिफिकल्ट टू राइट. सो ही हैज आस्क्ड मी टू हेल्प देम कि कैसे लिखना है. सो आई विल बी द पार्ट उनको बता दूंगा. तो दैट थिंग विल बी टेकन केयर. सर बता देंगे कि क्या है उनका प्रोग्राम एंड आई विल बी देयर एट द बैक एंड. अगर डिस्कशन भी होगा तो मैं सोशियोलॉजी वाला ले लूँगा, बता दूंगा कि कैसे क्या किया था. बिकॉज मैं थोड़ा सा ब्रैग करता हूँ, आई स्कोर्ड 70 इन पेपर 2 इन 2020 और एक साल के अंदर आई इम्प्रूव टू 135. इट इज़ एज गुड एज 100% इम्प्रूवमेंट. सो या बहुत चीज़ें मैंने चेंज किया था एंड इट डिड हेल्प मी. सो आई विल बी हैप्पी टू शेयर एवरीथिंग व्हाट आई डिड देयर. एंड ऑल्सो आई स्कोर 99 एंड देन इम्प्रूव टू 124. सो या आई विल बी टेकिंग दिस वन. हाउ डैड हेल्प यू मार्केटिंग स्ट्रेटजी? नहीं सर, बहुत जेन्यून है. ही वॉज माई काइंड ऑफ फ्रेंड.
मैं 2015-16 से जब मैंने स्टार्ट किया तब तक ही हैड नॉट स्टार्टेड दिस होल कोचिंग वाला चीज स्टार्ट नहीं किया था. सर हैज़ ए फ्रेंड लाइक वी हैव उनको कॉल हिम बाबू भैया एंड ऑल, तो उनसे मैं कनेक्टेड था, उससे मैं सर से कनेक्टेड था, तो मोर और लेस फ्रेंड थे. लास्ट ईयर जब मैं बैंक वापस आया देन आई वॉन्टेड टू टेक द हेल्प, क्योंकि मेरे कंटेंट बहुत पुराने हो गए थे. सो ही टोटली हेल्प मी, गेव मी द क्रक्स नोट, बहुत अच्छे थे. एंड आंसर राइटिंग में भी मैं लिख के देता था कि सर प्लीज़ चेक इट, तो वो हेल्प कर देते थे. इवन फ्यू फैकल्टीज जो वेस्ट बंगाल में, उनसे भी वो चेक करा देते थे. सो इन दिस वे द डायडेमी वॉज हेल्प, इसलिए मैं यहाँ आके इनसे बात भी किया कि ठीक है सर, लाइक ही कॉल्ड मी, अमन कहाँ घर पर हो, तो हाँ जल्दी दिल्ली वापस आओ. सो ही हैज़ सर्टन अथॉरिटी बिकॉज ही हैज़ हेल्प मी इन दिस प्रोसेस, आई रिस्पेक्ट हिम टू. तो वो कुछ बोल भी देते हैं, लाइक आई हैव द हैबिट ऑफ वेकिंग अप एट 12 o'clock. मैंने बहुत एफर्ट लगा कि 9:30 पे उठाऊँ, जस्ट बिकॉज सर हैज़ आस्क्ड मी. तो या आई डू गिव हिम द रिस्पेक्ट एंड दैट्स वाई आई एम मेकिंग द एफर्ट फॉर हिम. सो दिस इज हाउ इट इज, डायडेमी हैज़ हेल्प मी. इनफैक्ट आई विल से राहुल सर हैज़ हेल्प मी, एंड इफ ही इज हैविंग अ कनेक्शन टू डायडेमी, सो डायडेमी इन एक्सटेंशन. सो दिस इज हाउ इट इज फॉर मी. एंड क्वेरीज, ओके. सो इफ समबडी वॉन्ट्स टू आस्क क्वेश्चन, प्लीज अनम्यूट योर सेल्फ एंड गिव योर क्वेरी, ओके. मानसी, हेलो, प्लीज रेज द हैंड, अनम्यूट योर सेल्फ एंड देन आस्क मी द क्वेश्चन. एनीथिंग एनीथिंग, यू कैन रेज योर हैंड, अनम्यूट योर सेल्फ एंड आस्क मी एनी क्वेश्चन. Okay, Shruti, please go ahead. Sir, actually मेरा question ये था कि जैसे अगर हमारा attempt 2025 में है, तो sir अपने मतलब कैसे करना चाहिए, आप थोड़ा सा बता सकते हो कि एक साल जैसे HES हो गया, एक साल optional हो गया, sir ये approach ठीक है? Okay, अगर 2025 है ना आपका, और अभी 2022 है. इट इज़ एज गुड एज कि मेरा 2016 था एंड 2014 था, एक साल का डिफरेंस है. चलो ठीक है, ठीक है, मैं अपने से एनालॉजी क्रिएट करके बताऊंगा, ठीक है. ओके, सो माई थिंकिंग वॉज दैट आई विल टेक द GS प्रिपरेशन विथ हॉर्न्स सिंग पकड़ के, एंड आई विल प्रिपेयर एवरीथिंग, एंड देन आई विल गो टू मैथमेटिक्स ऑप्शनल इन 2015, एंड फिर मेरा दोनों प्रिपेयर हो जाएगा, एंड देन आई विल गिव द अटेम्प्ट इन 2016 एंड बिकम मेल टीना डावी. दिस वॉज माई थिंकिंग दैट टाइम. लेट मी टेल यू द थिंग, सिलोज में पढ़ाई नहीं होगा यहाँ पर. दिस प्रिपरेशन डिमांड्स यू टू हैव एन इंटीग्रेटेड अप्रोच. सो वंस यू आर रीडिंग GS, सिर्फ आप GS पढ़ोगे ना, इतने बोर हो जाओगे कि आपका एफर्ट्स जो होता है, जो इनपुट आउटपुट रेशियो होता है, वह बहुत ही खराब हो जाएगा. फिर यू वॉन्ट बी एबल टू ब्रिंग इट इन. फिर उसके बाद आप GS पढ़ के एक साल, एंड इफ यू वॉन्ट टू गो फॉर द ऑप्शनल वन, तब तक आप GS भूलने लगोगे और GS का जो शार्पनेस है वह कम होने लगेगा, तो इट विल इम्पैक्ट योर प्रीलिम्स टू. और ठीक है, और उसके बाद आप ये सिलोज अप्रोच होता है, नेवर टेक द सिलोज अप्रोच इन दिस एग्जामिनेशन. फिर आप प्रीलिम्स लिखने के बाद जब मेंस के लिए भी आओगे ना, तो वट विल यू डू इज दैट यू विल रीड GS फॉर वन मंथ, यू विल रीड ऑप्शनल फॉर वन मंथ, एंड देन यू गो फॉर राइटिंग द एग्जामिनेशन, एंड दिस विल बैक फायर यू. क्योंकि दो अटेम्प्ट में मैंने ऐसे ही किया था. सो वॉट इज द नीड इज दैट यू नीड टू हैव इंटीग्रेटेड वन. सो वेरी फर्स्ट डे आप आराम से दोनों को लेकर चलो. आई एम नॉट आस्किंग यू टू रीड ऑल थिंग्स इन अ सिंगल डे, नहीं, ओवर अ मंथ. लाइक एक मंथ में आपने रखा है कि मुझे पॉलिटी के चैप्टर्स खत्म करने हैं, और फिर उसके बाद इसको कॉम्प्लीमेंट करो कि मुझे ऑप्शनल भी पढ़ना है, इतनी चीज़ें. तो अब दोनों को टाइम निकालो, जब भी दो दिन ये पढ़ो, तीन दिन वो पढ़ो, या सुबह में ये पढ़ो, शाम को वो पढ़ो, इट इज़ योर लिबर्टी. माई ओनली एडवाइस विल बी
टेक एवरीथिंग विथ यू इन ए इंटीग्रेटेड मैनर, किसी को सिलोज में मत रखना। इवन वो भी मैं सोचना कि GS4 मैं बाद में करूँगी, लाइक आफ्टर कम्प्लीटिंग एवरीथिंग। मैं बताता हूँ क्या ना, ओवरऑल एफर्ट्स जो होता है ना, इट विल बी ऑन GS2 एंड GS3। GS3 भी नाम का है, कुछ नहीं होता है, एवरीबडी विल रीड GS2 ओनली, अगर आप सही में देखोगे तो। एंड GS1 क्योंकि आप प्रीलिम्स पढ़ रहे थे तो उसमें आपका हिस्ट्री ज्योग्राफी कवर होता है। सो यू नीड टू टेक इनटू अकाउंट एवरी अदर सब्जेक्ट विथ यू, और आपको बहुत ही कॉन्शियस रहना है। सो दिस इज द एडवाइस यू हैव 2025, वेरी गुड। आप अभी से प्लान बनाओ, लेकिन सब कुछ को एक साथ लेके चलना। हाँ, ऐसा नहीं है कि आप, मैं बोल रहा हूँ कि हर ऐसे ही करना, आप 2 months का गैप ले सकते हो। इफ़ यू आर फोकसिंग ऑन GS, गिव अ ब्रेक टू द ऑप्शनल फॉर 2 months, इवन 3 months, बट कभी एक साल का टाइम लाइन लेके मत सोचना, दोनों को एक साथ रखना है, एंड दिस विल हेल्प यू इन दिस रिगार्ड। ओके पल्लवी, यू मे गो अहेड। पल्लवी, यू कैन अनम्यूट योर सेल्फ एंड आस्क मी द क्वेश्चन। Okay, anybody else interested in asking the question, any queries? Amit, yes, you can go ahead. Sir, apne mains ka test series prelims ke pehle dena chahiye ya fir uske baad? Okay, mains ka test series prelims se pehle dena chahiye ya uske baad? Okay, लार्जर लॉजिक सेज, आपका अटेम्प्ट कब है अमित? 2023। ओके, लार्जर लॉजिक सेज ना कि वंस यू आर गोइंग टू राइट द प्रीलिम्स, सो ऑन द डे ऑफ प्रीलिम्स इटसेल्फ यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर योर मेंस टू। पहले क्या होता था, इन 2016 में आई रिमेम्बर 7 अगस्त को प्रीलिम्स था मेरा, एंड 3 दिसंबर को मेंस था 2016। यू सी द टाइमलाइन, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 4 months यू आर गेटिंग। तो 4 months में अच्छा खासा टाइम मिलता था कि आप प्रीलिम्स के बाद टेस्ट सीरीज लिखो। नाउ लुक एट द टाइमलाइन ऑफ दिस ईयर, द प्रीवियस ईयर्स में 5 जून एंड 16 सितंबर, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त इतना ही है ना, 3। और चीज़ें थोड़ी डायनेमिक ज़्यादा हो गई, मतलब हर टॉपिक में, पहले एनवायरनमेंट डिजास्टर मैनेजमेंट होता नहीं था तो बहुत छोटे होते थे, इकोनॉमिक्स पढ़ो GS3 इज ऑल योर्स, पॉलिटी लक्ष्मीकांत वापस से पढ़ लो तो GS2 इज ऑल योर्स, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो अब तो यही लार्जर लॉजिक आता है कि यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड फॉर राइटिंग मेंस एट द डे ऑफ राइटिंग प्रीलिम्स। सो आई विल रिक्वेस्ट यू कि अगर 2023 है तो आप कुछ टेस्ट सीरीज आप ऐसे वाला, वो वाला करो जो आपको अलाउ करते हैं ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, जैसे अभी से आप लिखो और फिर आपको प्रीलिम्स के बाद भी कुछ टेस्ट अलाउ करते हैं लिखने के लिए, लाइक 3-4 बिफोर द प्रीलिम्स एंड 3-4 आफ्टर द प्रीलिम्स। हाँ, तो यू कैन डू दिस, यू कैन स्टार्ट द टेस्ट सीरीज राइट बिफोर द प्रीलिम्स इटसेल्फ। मतलब ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि 28 मई को है ना, तो इट इज़ नॉट लाइक कि आप अप्रैल में लिखो, ना जनवरी दिसंबर में लिखो, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, दैट्स इट। उसके बाद द मार्च, अप्रैल, मई, यू गो फॉर द प्रीलिम्स वन, एंड आफ्टर राइटिंग द प्रीलिम्स देन गो फॉर द अदर टेस्ट जो बाकी बच गए हैं। सो गेट इन द ग्रूव राइट फ्रॉम द बिगनिंग, क्योंकि ये जो प्रोसेस है ना, रीडिंग एंड राइटिंग, ये साथ में होना चाहिए। वो जो 2 मैंने बताया था ना, ये दोनों साथ में होना चाहिए, तभी आपका कंटेंट इनकॉर्पोरेट और अलाइनमेंट दोनों होगा। तो थिंकिंग इन दिस वे, डू इट, गो फॉर द टेस्ट सीरीज राइट नाउ, और बी बोल्ड। पता है जब आप, मैं इतना साल, 6 साल हो गया ना, मैं तो भी जब GS का, जब टेस्ट सीरीज का मतलब आंसर लिख रहा था, मेनी क्वेश्चंस आई वर नॉट इवन अवेयर, बहुत होते हैं जो नहीं होगा, आप कितना भी पढ़ लो यू विल बी गोइंग देयर एंड यू विल अंडरस्टैंड कि ये क्वेश्चन तो मैंने पढ़ा ही नहीं है, ये तो आता ही नहीं है। सो बी बोल्ड इनफ, लाइक फर्स्ट डे से आप जाओ, फेस द क्वेश्चन, राइट एनीथिंग, नहीं आता है जो भी आता है, होते ना कि जलील हो जाओ लेकिन करो, बिकॉज यू हैव टू बी वेरी प्रिपेयर्ड। वो हेजिटेंसी जो होती है वो ख़त्म होनी चाहिए, एंड तो उसके लिए अपना स्टार्ट कर दो। इवन इफ यू स्कोर वेरी लेस, डोंट वरी, इम्प्रूव अपॉन द इंस्ट्रक्शंस गिवन एंड मेक योर सेल्फ अ बेटर पर्सन इन द प्रिपरेशन। सो दिस इज हाउ यू कैन गो। आई थिंक आई हैव
resolved your query, Amit. Anybody else?